ओके अरे बिल्कुल बिल्कुल ओके गुड मॉर्निंग टू ऑल ऑफ यू. गुड मॉर्निंग विधि. गुड मॉर्निंग विधि. गुड मॉर्निंग सर. ओके सो यू कैन लिसन टू मी. पीपल हैव नॉट कम. ओनली फोर होम मिस्ट्री हैज एंटर्ड. ओके सो राइट ऑन अ न्यू प्रॉब्लम. थिंक द नेक्स्ट प्रॉब्लम ऐसा लिखो. अ पर्सन कैन थ्रो एन ऑब्जेक्ट. To a maximum height of 37.8 meter, determine maximum horizontal reach for same object. Take g equal to 9.8 meter per second square. R max. Okay. So problem is very simple. एक आदमी है वो बॉल को मैक्सिमम हाइट ऑफ 37.8 मीटर. लेकिन कभी when therefore they want maximum horizontal range for the same. Remember one thing. जैसे ही word maximum horizontal range आया, तो what goes without saying? Anybody? Jitu. Theta is equal to 45. That is right. Very good, Baz. Since range is maximum, therefore theta equal to 45 degrees. And Om Mistry, what is Hmax ka formula? Om Mistry, Hmax ka formula bol, fatafat bolo tum log. Use square sine square theta upon 2g. That's right. So Hmax is. Sine square 45 upon 2 into 9.8. Therefore, 37.8 into 2 into 9.8 equal to u square into 1 by root 2 ka square. And therefore, u square will be 2 into 37.8 into 2 into 9.8. Therefore, u is root of all this. 4 into 37.8 into 9.8. And therefore, U answer is, I have calculated somewhere, 38.49. Huh? 38.49 meter per second. Okay. But they don't want you. They want R max. So what is R max? R ka formula kya hai? आर का फॉर्मूला मुझे बताएगा भरगेश. आर का फॉर्मूला बताओ रेंज का जनरल फॉर्मूला. तो u स्क्वायर इनटू साइन 2 थीटा अपॉन g. दैट्स राइट. बट थीटा इक्वल टू 45. आर मैक्स इक्वल टू u स्क्वायर साइन 90 अपॉन g. u स्क्वायर कितना है 38.49 का स्क्वायर एंड दैट इज इक्वल टू कितना आंसर 151.2.
देखो एक बार फिर से, सिंस रेंज इज मैक्सिमम देयरफॉर थीटा इक्वल टू 45 डिग्री, एचमैक्स के फॉर्मूला क्या है, यू स्क्वायर साइन स्क्वायर थीटा अपॉन 2 जी, एचमैक्स कितना है 37.8, यू स्क्वायर साइन स्क्वायर 45 अपॉन 2 इनटू व्हाट इज जी 9.8, 37.5 इनटू 2 इनटू 9.8 इक्वल टू यू स्क्वायर इनटू 1 अपॉन रूट 2 का स्क्वायर, 1 अपॉन रूट 2 का स्क्वायर इज 1 अपॉन 2, 2 को यहां लाओ तो 2 इनटू 37.8 इनटू 2 इनटू 9.8, तो यू आंसर ये रहा, इसका आंसर निकालोगे तो ये आएगा। बोली तो रेंज का फॉर्मूला ये, बट थीटा कितना है 45, तो रेंज मैक्स क्या होगा, यू स्क्वायर बाय जी, 38.49 का स्क्वायर अपॉन 9.8, ये रहा आंसर आपके सामने। चलो रिपीट अगेन, चलो रिपीट अगेन, और इट इज क्लियर सर? क्लियर सर, क्लियर। ऐसा करो एक होमवर्क लिखो, हाँ या सो कैन वी डायरेक्टली राइट आरमैक्स फॉर्मूला एंड गेट द आंसर? वेर इज यू, वेर इज यू, यू की वैल्यू क्या है? सो वी हैव व्हाट द नो सर that you sir you have written that full formula of range and that's you have written Rmax no? So if we can directly written write that as Rmax equal to u square by g likhoge chalega, Rmax equal to u square by g likhoge to chalega, there is absolutely no problem, you can write Rmax ka direct answer u square by g, learn by heart hai kar liya hai to, ha acha ek problem likho, maximum range of 200 meters, find determine the maximum height, take g equal to 10 meter per second square, ye homework likho, मिटा दू इसको। मेरे दिमाग में अभी अभी एक ख्याल आया, कैन आई डू दैट, दैट ख्याल, कैन आई डू दैट ख्याल, एक नया चीज मेरे yes, दिमाग में अभी अभी आई, देखो मैं मिटा के बताता हूं आपको, मैं इसको है ना यू स्क्वायर बाय टू जी रखता हूँ, तो ऑल इज 37.8 इक्वल टू यू स्क्वायर बाय टू जी इंटू 1/2, therefore what is u square by g will be 37.8 into 4, ye samajh mein aaya kya, nahi aaya to na bolo bindas, dekho 37.8 equal to u square sin square 45 upon 2g, sin square 45 is 1 upon root 2 ka square 1 upon 2, so u square by g will be this, aur yahan pe what is the answer formula for r equal to u square by g sin 2 theta, r max is what, u square by g, so that is equal to 37.8 into 4, your answer according to me it must be 151 point, ye idea kaisa laga, ye idea kaisa laga, ye idea so easy, oh root root calculate karne ki zarurat nahi, root nikala fir 38.49 fir wahan substitute kiya, एक मिनट नहीं समझ में आया तो ना बोलो कि सर वी आर नॉट, अल्टरनेटिव मेथड लिख के इसको करो, अल्टरनेटिव मेथड, शुड आई रिपीट अगेन? अंडरस्टूड, यस सर। देखो एक मिनट, सब लिखना बंद, लिखना बंद, लिखना बंद, यही प्रॉब्लम सेकंड मेथड से, रेंज इज मैक्सिमम थीटा कितना आया 45, मास यहां तक क्लियर है? यस सर। एचमैक्स का फॉर्मूला इसमें तो कुछ जरूरत नहीं, एचमैक्स के बदले 37.8 लिखा, यू स्क्वायर साइन स्क्वायर 45 अपॉन 2g, तो यू स्क्वायर बाय 2g साइन स्क्वायर 45 होता है 1/√2, तो साइन स्क्वायर 45 होगा 1/2, इज दिस क्लियर? यस सर। तो देयरफॉर व्हाट इज यू स्क्वायर बाय g, 37.8 इनटू ये 2 इनटू 2 वहां जाएगा, तो 37.8 इनटू 4, नहीं आया तो ना बोलो प्लीज, से नो, ओ प्यारे बच्चों, यस सर, अंडरस्टूड, अंडरस्टूड, आर का फॉर्मूला ये, आर मेंस का आंसर यू स्क्वायर बाय जी, बट यू स्क्वायर बाय जी इज दिस, ये सब्स्टिट्यूट की आंसर आ गया 151.2, नॉट क्लियर? और क्लियर मास, क्लियर,
सर क्लियर। एक बार और रिपीट, एक बार लास्ट रिपीट करूं कि समझ गए हो? नहीं सर नहीं। ओके अगला प्रॉब्लम लिखो। अगला प्रॉब्लम को मार्केट इंपॉर्टेंट है। अगले प्रॉब्लम को मार्केट इंपॉर्टेंट ऐसा लिखो। एन ऑब्जेक्ट इज थ्रोन, ऐसा लिखो, एन ऑब्जेक्ट इज थ्रोन फ्रॉम, एन ऑब्जेक्ट इज थ्रोन फ्रॉम द टॉप ऑफ अ बिल्डिंग 49 मीटर हाई, 49 मीटर हाई। With initial velocity of 29.4 meter per second, at an angle of 30 degrees up the horizontal. 30 degrees up the horizontal. Determine the time taken to reach the ground. Distance from the foot of the building. And velocity with which it hits. Velocity of hit. ओके तो इतना लिखा आपने। आप लोग सब लोग मिलकर डायग्राम बनाओ अपने आप एक इस प्रॉब्लम के ऊपर। व्हाट डायग्राम यू कैन थिंक ऑफ, प्लीज ड्रॉ दैट डायग्राम। अपने आप सोचो क्या डायग्राम बना सकते हो प्रॉब्लम रीड करके। एवरीवन हैज टू ड्रॉ, ये नक्की है, एवरीबडी हैज टू ड्रॉ द डायग्राम। Everybody must draw the diagram. जो भी आपको इमेजिनेशन है ना वैसा डायग्राम बनाओ। एवरी वन लेट इट बी रॉन्ग। रॉन्ग किसको पता चलेगा, आप ही को पता, मेरे को भी पता नहीं चलेगा। प्लीज ड्रॉ इट। बट आप लोग कुछ करेंगे ना तो देन यू विल अंडरस्टैंड बेटर। बनाया सभी ने? एवरीवन हैज ड्रॉन द डायग्राम? एवरीवन हैज ड्रॉन द डायग्राम? बच्चे लोग, प्यारे बच्चों, डायग्राम बनाया क्या? एवरीवन हैज ड्रॉन समथिंग और नो? यस और नो? विधि, विधि हैव यू ड्रॉन समथिंग? यस सर। हाँ यस और नो? यस सर। यस महाज, आपने ड्रॉ किया कुछ? Yes, कुछ भी ड्रॉ किया क्या? राइट रॉन्ग कुछ भी? भर्गेश आपने? यस सर। ओके अब है ना आप कंपेयर करो डायग्राम आपका। देखो ये मेरे को ऐसा लगता है एक टावर है, फ्रॉम द टॉप ऑफ अ टावर, ये समझो ऐसा एक टावर है और इसकी ऊंचाई कितनी है? बोल दो ऊंचाई ऑफ दिस टावर कितना लिखूं सर? 49 मीटर्स। 49 मीटर। यहां से सपोज मैं लाल वाली बॉल लेता हूँ, लाल कलर की एक बॉल, और उसको फेंका एट एन एंगल ऑफ 30 डिग्रीज अबाउट द हॉरिजॉन्टल, और वो ट्यूम ऐसे गिरी आके, ट्यूम यहाँ पे, बोल रहे? तो ये लोग पूछ रहे हैं कि यहां से यहां तक का एस कितना है, कितनी दूरी पे गिरी आके, यहां से यहां तक का टाइम कितना, टोटल टाइम कितना,
और तीसरा विद व्हाट वेलोसिटी इट इज गोइंग टू हिट वी रिजल्टेंट, ये पूछा है, तीन बातें पूछी है, मतलब ये वी आर वी रिजल्टेंट ऑफ इट, दिस इज यू कितना है, यू 29.4 मीटर प्रति सेकेंड। ऐसा डायग्राम कितने लोग ने बनाया, प्लीज टेल मी ऑनेस्टली, मुझे कोई ये नहीं चाहिए, मुझे खाली जीतू आपने ऐसा बनाया है जी, कुछ और बना दिया जीतू, जीतू यस सर, ऐसा डायग्राम बनाया कि कुछ और बनाया सर, डिफरेंट, हाँ सर डिफरेंट टाइप, डिफरेंट टाइप ना, तो यू विल अंडरस्टैंड बेटर व्हेन व्हेन यू ड्रॉ योरसेल्फ एंड देन यू कंपेयर, तो पता चलता है अरे मैंने ये गड़बड़ कर दिया यार, एंड दैट वे यू विल लर्न। मुझे कुछ ऐसा नहीं है कि आपको आपकी क्या बोलते हैं इंसल्ट करनी है, बट यू विल अंडरस्टैंड बेटर व्हेन यू ड्रॉ योरसेल्फ एंड यू कम टू नो व्हाट एग्जैक्टली वाज सपोज्ड टू बी ड्रॉन। किसने ऐसा बनाया, एनी वन ऑफ यू हु हैज ड्रॉन एग्जैक्टली लाइक दिस? सो आई गॉट सिमिलर, सिमिलर बट स्मॉल चेंज क्या था, व्हाट वाज स्मॉल मिस्टेक? सो ऑलमोस्ट एग्जैक्ट ओनली सर, एग्जैक्ट ना, गुड, वेरी नाइस, वेरी नाइस। ओके अब है ना इसको सॉल्व करने का तरीका, मैं इसका नाम लेता हूँ ओ, यहाँ पे पॉइंट देता हूँ ए, यहाँ पे पॉइंट लेता हूँ बी, इसके दो बच्चे 29.4 cos एंड 29.4 sin, मुझे बताओ कैसे दिस विल बी 29.4 sin 30 एंड दिस विल बी 29.4 cos 30, is this right no, or sir? No sir, the horizontal, yeah, it should be cos 29, that is right, kyunki theta ke baju cos, theta se dur sin, ekdam simple method of learning, ya theta diya wo se daloge to cos component, cos wala bachcha aur theta se dur jaoge to sin wala bachcha, all right, ye banane ke baad hum log ko batao, can I take y motion from O to B? Y motion from O to B. Y motion from O to B. और इसमें जरा ये लिखो, सब लोग अपने आप लिखो, प्लीज डोंट फील इंसल्टेड, नहीं आएगा आपको पता चलेगा, मेरे को बताओ भी मत, बट एवरीबडी मस्ट राइट यू वाई, यू यानी एट ओ, यू वाई देन एस वाई ए वाई टी वाई ओ टू बी एंड देन एक्स मोशन, पहले इतना करो, चलो पहले इतना करके बताओ, भरो इसमें, भरो प्लीज भरो सब लोग, मैं पूछूंगा जरूर एक से कि आपने इधर क्या लिखा उधर क्या लिखा, वाई डायरेक्शन में मतलब वर्टिकल, जीतू जीतू यू आई क्या लिखा, यू आई यू वाई क्या लिखा सर, 29.4, ओके देन विधि एस वाई क्या लिखा, ओ टू बी सर जीरो जीरो, ओके जीतू जीतू से तो पूछ लिया, भर्गेश ए वाई क्या लिखा, ए वाई क्या लिखा, ए वाई प्लस 9.8 और माइनस 9.8 और जीरो नेगेटिव 9.8 माइनस 9.8 ओके माइनस 9.8 ओके, और टी वाई क्या लिखा, टाइम फ्रॉम ओ टू बी, मुझे ये चाहिए
क्या लिखो, जीरो लिख दू? थर्टी विच टी? सो टाइम ऑफ टी मतलब कैपिटल टी स्मॉल टी? सो कैपिटल। अच्छा एक बात तो बताओ, मैं इसमें फॉर्मूला अप्लाई कर सकता हूँ कि नहीं? किसका, जैसे टाइम ऑफ फ्लाइट का 2u sin theta upon g, ये फॉर्मूला अप्लाई कर सकता हूँ कि नहीं? देखो इधर देखो, 2 मालूम है, u मालूम है, थीटा मालूम है और g मालूम है, आंसर मिलेगा या नहीं? ये वाला आंसर मिलेगा कि नहीं? अरे u मालूम, थीटा मालूम, g मालूम और t का फॉर्मूला मालूम हमको। हाँ सर मिलेगा, मिल जाएगा, एंड दैट विल बी द आंसर, डोंट यू एग्री? बोलो यस और नो? यस यस। एंड लेट मी टेल यू दैट आंसर इज रॉन्ग। एनीबडी कैन टेल मी व्हाई दिस आंसर इज रॉन्ग इन आवर प्रॉब्लम? एनीबडी कैन टेल मी व्हाई दिस आंसर विल बी रॉन्ग इन आवर प्रॉब्लम? सो बिकॉज इट इज इट थ्रोन फ्रॉम द टावर, सो दैट्स व्हाई। या देखो ये आंसर है ना, कहां तक आएगा मालूम है? ये आंसर यहाँ पे इमेजिनरी पॉइंट ले लो, लेट अस से ए बी, ये सपोज बी वन, तो फ्रॉम ओ टू बी वन का आंसर ये है। देख लीजिए एक्स्ट्रा टाइम भी नीचे भी क्या ना, मैंने आपको बताया जब प्रोजेक्टाइल ऐसी होती है ना तो ही ये फॉर्मूला एप्लीकेबल है। टी का फॉर्मूला, आर का फॉर्मूला, एच मैक्स का फॉर्मूला इज एप्लीकेबल ओनली फॉर स्टैंडर्ड प्रोजेक्टाइल लाइक दिस। एनी अदर प्रॉब्लम, जैसे यहाँ से फेंका, यहाँ से फेंका तो यहाँ से नीचे भी आएगा ना इधर, तो इतना यहाँ से यहाँ तक का जो टाइम इतना आ गया, लेकिन इतना टाइम उसका एक्स्ट्रा लगेगा वो हमको लेना पड़ेगा, इसलिए ये फॉर्मूला कैन नॉट बी अप्लाई। यू हैव टू अप्लाई दिस फॉर्मूला ओनली इन द केस ऑफ स्टैंडर्ड, ये वाला स्टैंडर्ड प्रोजेक्टाइल ओनली। जीतू इज दैट क्लियर? यस सर। जीतू हाँ, तो ये ध्यान रखना बेटा। हाँ ओके, तो ये फॉर्मूला कैन नॉट बी अप्लाई। So, यहाँ पे UI 29.4 बोला, all of you agree 29.4 is the right answer? Y motion from O to B. What should I write? Sir, is it U sin theta? So, 29.4 sin theta, sir, is it? अरे vertical Y direction में, क्या जीतो? Y direction में क्या है? ये है ना, इस direction होगा तो ये मुझे। So, I have told you that 29.4 equal to sin theta. Equal to sin theta? जब ये यहाँ से यहाँ पे आता ना एग्जैक्टली यहाँ से यहाँ, देन एस वाई जीरो, बट यहाँ पे अगर मैं ओ टू बी वन लेता तो एस वाई जीरो होता, लेकिन तो नीचे जा रहा है ना और भी। अरे ये O to B1 में SY is zero, but no, it is going further down. अगर ये वाला केस होता ना O से B, तो SY is zero. In me, in this case, who will tell me what should I write? Who will tell me? Vidhi, SY क्या लिखूं? Maz, Om, Prisha, Burgesh. अरे मैं बताया यहाँ से यहाँ होता तो आंसर जीरो होता है इस वाई का, और हमने बॉडी ऊपर फिर किया और जा रही है नीचे, चलो हिंट दे दिया अभी। सर कुड इट बी -49? दैट इज राइट, तुमने ये प्रॉब्लम भी किया था बराबर अफीफ, यू वर द ओनली वन टू डू दिस प्रॉब्लम प्रॉपरली, क्योंकि यहाँ से यहाँ होता ना ओ टू बी वन, ओ टू बी वन होता तो एस वाई जीरो लिखता मैं, लेकिन ये और भी नीचे गया, बॉडी को ऊपर फेंका, जा रही है नीचे, जैसे यहां से यहां गया फिर यहां से वापस यहां तक आया तो डिस्प्लेसमेंट जीरो, लेकिन और पीछे गया तो माइनस हो जाएगा ना। तो अप्लाई द फॉर्मूला एस इक्वल टू यू टी प्लस हाफ ए टी स्क्वायर। तुम लोग जरा ये आई थिंक एस टी साइन कन्वेंशन इज नॉट क्लियर टू यू, अच्छा ये तो मालूम है एक्स इसको बोलते हैं एक्स और वाई इसको बोलते हैं वाई डायरेक्शन, एक्स डायरेक्शन ऐसा, और ये मालूम है ना टेंथ में सुने है ना, एक्स हॉरिजॉन्टल वाई यानी वर्टिकल, ये सुना है कि ये फर्स्ट टाइम सुना है? यस सर। तो तुम लोग एक्स वाई बोलता हूँ तो एक सामने सामने दिखता है, वाई में ये है एक्स में ये है, वाई यानी ये जी भी नेगेटिव
SY will be minus 49. ये क्वाड्रेटिक आएगा, ये क्वाड्रेटिक इक्वेशन आएगा ऐसा। एंड यू नो हाउ टू सॉल्व दिस क्वाड्रेटिक इक्वेशन, आपने पहले से पता है। माइनस तो हो नहीं सकता है, और उसको सिंप्लीफाई करें तो भैया क्या ब्यूटीफुल आंसर रहता है 5 सेकेंड। हाँ कॉपी किया इतना बच्चे लोग? यस सर। कुछ डाउट इसमें? मेरे ख्याल से ये है, ये मेन पॉइंट है, ये समझना मेन पॉइंट है। पूरा प्रॉब्लम इज बेस्ड ऑन दिस। ये तो बहुत इजी है, ऊपर ये ऊपर फिगर था लेकिन नीचे गया तो इट विल बिकम माइनस। इसके बाद क्या करूं anybody? एक बार रूलर मारूं क्या? ओम ओम माज अजय विधि मारूं ना एक बार रूलर? ओके देखो माज खाली बोलते जाओ यस और नो। ये समझ में है यू वाई 29 एस वाई माइनस 49 यस सर ए वाई यस ई वाई टी बाहर निकाल दिया तो 9.8/2 इज 4.9। इधर से इधर आया 29.4 साइन 30 था 14.7 इसको यहाँ से आया तो माइनस हो गया। पहले से यहाँ पे था तो ये वाला आपका मैथमेटिकल फॉर्मूला आपको पता है क्वाड्रेटिक इक्वेशन और माइनस भी प्लस माइनस रूट ऑफ इसका रूट निकालेंगे तो ये आंसर आएगा और इसको निकालेंगे तो बराबर 5 सेकेंड आते हैं। प्रॉब्लम पूरा हो गया है कि प्रॉब्लम करना अभी बाकी है? प्रॉब्लम पूरा है कि प्रॉब्लम बाकी है अभी? बाकी है। क्या करूं अगला स्टेप? एनीबडी यू कैन टेक मी व्हाट शुड बी माय नेक्स्ट स्टेप?
what should be my next step? Anybody who can tell me my next step? Are y motion liya tab x motion lo sir. X motion from where to where? From where to where? Are bolo? So from O to B. Sx, ux, dx, ax. भरो अपने आप और फिर मैं पूछता हूं कि क्या लिखा आपने. सब लोग अपने आप लिखेंगे कुछ ना कुछ. सबने लिखना पड़ेगा कंपल्सरी. एवरीबडी हैज टू राइट. कुछ भी लिखो. आई वॉन्ट सम एवरीबडी टू राइट. मास एसिड्स क्या लिखा? मास एसिड्स क्या लिखा? दैट्स राइट. वेरी गुड. ओम UX क्या लिखा? ओम UX क्या लिखा? UX ओम मिस्त्री सर जीरो. UX इज जीरो. ओके सर. बर्गेश वेट वेट. बर्गेश TX क्या लिखा? TX कैपिटल हाँ कैपिटल T. कैपिटल डी. इसका आंसर पता है कि नहीं पता है? कैपिटल डी का आंसर पता है कि नहीं पता है? अननोन में अननोन. वेट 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 अफीफ. हां द 5 सेकंड. दैट्स राइट. एंड एक्स क्या होगा? प्लस 9.8 और माइनस 9.8 इस बार? सर जीरो. जीरो इज द राइट आंसर. और जो जितने ने आंसर दिया यूएक्स, इज दिस राइट और रॉन्ग? यूएक्स So, UX equal to 29.4 cos 30. So, फिर 0 कौन बोला था? Sir, ohm. 0 ohm बोला था. Ohm. ये ना, UY. Apply the formula. S equal to UT plus SX equal to UX. TX plus SX is S, UX is TX is 5 seconds. So this is nothing but answer. सीधा जब calculate करेंगे तो इसका answer आएगा. इसका आंसर आवेगा 127.3 मीटर. प्रॉब्लम पूरा हो गया कि प्रॉब्लम करना अभी बाकी है? सो वी हैव टू फाइंड द फाइनल वेलोसिटी. वेलोसिटी ये वीआर निकलना है. रिजल्टेंट वेलोसिटी विद व्हिच इट हिट्स द ग्राउंड. ये एक बार रिपीट करूं कि क्लियर है? ये एक बार रूलर मारूं क्या? ऐसे ऐसे एक बार रूलर मारने की जरूरत है? ओके. नाउ वेलोसिटी निकालने के लिए क्या है? दिमाग दिस प्रॉब्लम इज वेरी इंपॉर्टेंट प्रॉब्लम. ऐसा ही प्रॉब्लम पूछने वाला हूं मैं टेस्ट में. ओके मुझे बताओ. और यहां पे व्हाट इज बी वेलोसिटी? इनिशियल वेलोसिटी एट बी of I mean V being in x direction. Anybody can tell me oral answer?
what is velocity at B in the x direction? What will be the answer? Anyone? Any one of you? Answer is there in front of you. And reason I have told you many, many times. Yes. Vidhi, what will be VBX? Velocity at B in x direction. So 29.4 cos 30. That's the answer. I told you horizontal velocity always remains constant throughout. So VBX equal to 29.4 cos 30. And that is equal to Jobi answer aega, meter per second. We want VB by. VB by chahiye. Mujhe ye wala answer chahiye. Velocity at B in y direction. So vertical, y motion from O to B. U by, V by, P by, AY. Chalo bharo. Abhi velocity chahiye. Velocity likhna padega mere ko. Jaldi jaldi likho because we don't have time. Much time nahi hai. UY kya hoga? UY. What is the initial velocity at point O in y direction? At point O in y direction, kya hai? U sin theta. Very good. Sin 30 bolo theta ke badle. Vy hume dhoondna hai. Vy hume dhoondna hai. Aur ty kya hoga? Plus t or minus t? Ty. From O to B, what will be ty plus? Plus t or minus t? So plus capital. Okay. Plus? So 5 seconds. Capital T. Capital T, 5 seconds. Bolna sida. And what about AY? Plus 9.8 or minus 9.8 or 0? So minus. And therefore, V equal to U plus AT. VY equal to UY plus AYTY. And therefore, VY, we do not know. UY 29.4 sine 30. AY is minus 9.8 into 5. And when you calculate VY, VY ka answer aata hai minus 34.3. What does minus sign indicate? Anybody can tell me what does minus sign indicate? Downward. Look at the influence downward. Matlab, at point B, ye velocity kitna hai? 29.4 cos 30. Aur ye velocity kitna hai? This will be 34.3. And therefore, this is what is resultant velocity VR. VR will be equal. Anybody can tell me how to find VR? Ye dono velocity malum hai to. Who can tell me this? This is 127. VR square is equal to 34.3 square plus 29. That is right. Plus. Abhi time khatam hone wala hai bas. Is at 127. Nahi. Iska jo bhi aayega 29.4 cos 30 ka square. When you simplify this, you will get answer as 42.66. And suppose this angle is alpha.